अपना घर, अपनी तन्हाई, अपनी कब्र, इसी के ऊपर फोकस करें। हर इंसान से उसका अपना पूछा जाएगा। जिस शोहर को अपनी बीवी में सिर्फ बुराइयां नजर आ रही हैं, असल में उसको अपनी तमाम बुराइयां अपनी बीवी में नजर आ रही। अच्छे शोहर को अपनी बीवी अच्छी लगेगी, बुरे शोहर को अपनी बीवी बुरे लगेगी। अब बताओ, बीवी अच्छी लगती है या बुरी लगती है? ये देखिए, सारा का सारा फोकस इधर कर दिया। झगड़ा ही नहीं करने देते, सारे झगड़े ही खत्म कर दिए। अल्हम्दुलिल्लाह, झगड़ा जो है ना, वो दो बंदों का नाम है, सुलह एक बंदे का नाम।